किट्टू के पिता एक बॉक्सिंग चैंपियन थे और वह हर बार बॉक्सिंग में जीतते थे, लेकिन इस बार बाघा नाम के बॉक्सर से मुकाबला हुआ। शुरुआत में किट्टू के पिता ने बाघा को खूब मारा। बाघा मार खा खा के परेशान हो गया, लेकिन बाघा छल से ताकत हासिल करके बहुत शक्तिशाली हो गया और किट्टू के पिता को बहुत मारा और मारता ही रहा, जिससे किट्टू के पिता की बॉक्सिंग रिंग में ही मौत हो गई। अपने पिता की मौत से किट्टू बहुत रोया और वह ठान लिया कि वह एक दिन अपने पिता का बदला जरूर लेगा, और वह मेहनत करके बहुत शक्तिशाली हो गया। 5 साल बाद वह भी बॉक्सिंग रिंग में बाघा से लड़ा। वह बाघा को बहुत मारा, जिससे बाघा की बॉक्सिंग रिंग में ही मौत हो गई और वह अपने पिता का बदला पूरा कर लिया।